اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأنزل المقعد المقرب عندك يوم القيامة. حضرات سامعین بزرگوں دوستوں، قرآن مقدس کی جو آیت میں نے تلاوت کی اور امام الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک مبارک ارشاد ہے، پہلی آیت مبارکہ میں اللہ تعالی ایک خبر دے رہے ہیں، ہر انسان کے بارے میں، جس طرح دنیا میں ہم آئے ہیں، یہ دنیوی زندگی ہم کو ملی ہے، اسی طرح ہم کو اس دنیا کی زندگی ختم ہونے کے بعد ایک نئی زندگی ملنے والی ہے، جس زندگی کو ماننا وہ ہماری ایمان کا حصہ ہے. ہم ایمان کے مفصل میں پڑھتے ہیں، والباسبادر موت، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ. قرآن مقدس میں ہے، کما بدانا اول خلق نعید، جیسے ہم نے تم کو پہلی بار پیدا کیا تو ہم اس کو دوبارہ لوٹائیں، دوبارہ بھی ایسے ہی پیدا کریں. بس فرق یہ ہے کہ پہلی بار جب ہم دنیا میں آئے تو ایک ساتھ نہیں آئے، ایک ایک کر کے ایک ایک کر کے ایک ایک کر کے آتے رہے اور جاتے رہے. جو بھی آیا اس کے آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کی واپسی کا طے کیا، اور ہر کسی کو اپنے متعینہ وقت پر جانا پڑتا ہے اور جانا پڑتا ہے. لیکن نئی جو زندگی ہم کو ملنے والی ہے وہ ایک ایک کر کے نہیں، بلکہ سب کے سب یک بار ہی زندہ ہوں، اور ہوں گے اسی طرح جیسے پہلی بار. چنانچہ امام الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یحشر الناس حفاتا عراتا غرلا، اول آخر سب کے سب جمع کیے جائیں گے. کس حال میں؟ فرمایا ننگے پیر، ننگے بدن اور غیر مخدوم. پہلی بار جب دنیا میں آئے تو ہمارے پیروں میں جوتے چپل تھے، ننگے پیر تھے، بدن پر کوئی کپڑا تھا نہیں، ننگے بدن. جو بھی بچہ دنیا میں آیا ختنا ادھر سے ہوا تھا کہ بغیر ختنے کے. فرما اسی طرح دوبارہ زندہ کریں گے، ننگے پیر، ننگے بدن اور غیر مخدوم. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا، یا رسول اللہ، مرد عورتیں ننگے کیا حال، ایک دوسرے کو دیکھیں گے؟ امام الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرمایا، کون کس کو دیکھے گا، ماں ہوش آواز کس کو ہوگا، سب کو اپنی اپنی پڑی. تو اسی دن کے بارے میں اللہ تعالیٰ اس آیت کے بارے میں خبر دے رہے ہیں، یا کہ علیمت نفس ما احضرت، ہر کوئی جان لے گا کہ کیا لے کر آیا، ہر کوئی جان لے گا کہ کیا لے کر آیا، ہر کسی کو پتہ چلے. لیکن جان لینے کے بعد آدمی کچھ کر نہیں پائے، اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ کوئی دنیا سے جرائم لے کر گیا تھا، اپنی آخرت کو بنائے بغیر گیا تھا، اب کچھ ہو سکے گا اس سے؟ کچھ ہاں، بس اللہ کی بارگاہ میں مجرم درخواست کو کریں گے، رب ارجعون، پروردگار اب مجھے واپس بھیج. کیوں واپس جانا چاہتا ہے؟ لعلی اعمل صالحا، اس وجہ سے جانا چاہتا ہوں، اب مجھے امید ہے کہ میں اچھے اعمال کر کے آؤں. اللہ نے پہلے فرمایا کل، ہرگز
इसलिए जो कुछ करना है इसी जिंदगी में करना है, और कुछ करने के लिए हमको दुनिया में भेजा गया है। तो अलिमत नफ्सुम्मा अहज़रत, हर कोई जान लेगा कि क्या लेकर आया, लेकिन जानने के बाद कुछ करेगा, कर नहीं पाएगा। अब अगर अच्छा करके गया है, जन्नत वाले आमाल करके गया है, अपनी आखरत को बनाकर गया है, तो फिर अबदी राहत, अबदी चैन, अबदी सुकून, जिसको इमाम अल-अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला इन्नल खैर कुल्लहु बिहज़ाकी फिल जन्नत। याद रखो, हर तरह की भलाइयां, हर तरह की खैर, हर तरह की राहत, हर तरह का सुकून, हर तरह की नेमतें अपनी तमाम अकसाम के साथ और अपनी तमाम इंतहाओं के साथ कहाँ है? जन्नत। अगर यहाँ से जन्नत वाले आमाल लेकर गया है तो जन्नत मिलेगी, और अगर खुदा न खास्ता, खुदा न खास्ता जहन्नम वाले आमाल लेकर गया है, तो अब अंजाम क्या है? जहन्नम, जिसको यह फरमाया गया वअला इन्न शर्र कुल्लहु बिहज़ाकी फिल नार। याद रखें, शर सारा का सारा, मुसीबतें सारी की सारी, परेशानियां सारी की सारी, और हर तरह के अज़ाब अपनी तमाम अक्साम के साथ और अपनी तमाम इंतहाओं के साथ कहाँ है? तो कर कुछ नहीं पाया। इसलिए अल्लाह ताला ने इस दूसरी वाली आयत में एक हुक्म दिया है हम सब, कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ईमान वालों, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब के सब क्या है? अल्लाह ताला ईमान पर जिंदा रखे, ईमान के मुताबिक जीना नसीब करे, ईमान पर मौत आता है। याद रखें, ईमान पर मरने के लिए जरूरी है इंसान की जिंदगी ईमान के मुताबिक। इमाम अल-अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कमा तहयौन तमूतून व कमा तमूतून तुहशरून, जैसे जियोगे ऐसे ही मौत आए। खुदा न खास्ता मुजरिमाना जिंदगी गुजारी, अल्लाह ताला के नाफरमान बनकर जिंदगी गुजारी, अल्लाह बचाए, अल्लाह बचाए मुजरिमाना मौत से, फरमा फिर मुजरिमाना मौत, और मुजरिमाना मौत भी कमा तमूतून तुहशरून, ऐसे अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाओगे मुजरिम बनकर। और मुजरिम बनकर जो पेश होगा उसका अंजाम अल्लाह ने बयान किया, इन्नहु मन याति रब्बहु मुजरिमा व इन्न लहु जहन्नम, जो कोई अल्लाह की बारगाह में मुजरिम बनकर आएगा उसके लिए जहन्नम। और मुजरिम बनकर कौन जाएगा? जिसकी मौत मुजरिम होने की हालत में आएगी, और मुजरिम होने की हालत में मौत किसकी आएगी? जिसकी जिंदगी मुजरिमाना हो। और अगर इस दुनिया में मोमिनाना सालिहाना मौत जिंदगी गुजरी, अल्लाह हम सबको मोमिनाना सालिहाना जिंदगी अदा करे, तो फिर अल्लाह की जात से पूरी उम्मीद है मौत भी मोमिनाना और सालिहाना होगी, और मौत मोमिनाना सालिहाना होगी तो अल्लाह की बारगाह में पेशी भी ऐसी होगी, फरमायाती मोमिनन कद अमिल सालिहात फौलाइका लहुम दरजातुन उला, जो अल्लाह की बारगाह में मोमिन बनकर आया, अच्छे आमाल करके आया, तो उसके लिए बुलंद दर्जा और अबदी कामयाब। अल्लाह को कह, ईमान वाले को 100% यकीन होना चाहिए इस कायनात में सबसे बड़ी नौलत क्या है? अपने बच्चों को बचपन से ये जहन नशीन कराना है कि हमारे लिए सब कुछ हमारा ईमान, सब कुछ दीन है, सब कुछ आखिरत है। तो ईमान वालों को हुक्म दे रहे हैं, पहली आयत में खबर दे रहे हैं, एक वक्त आने वाला है हर कोई जान लेगा कि मैं क्या लेकर आया, लेकिन कर कुछ नहीं पाए। और इस आयत में अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं, वल तंजुर नफ्स मा, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो,
उसके बाद क्या फरमाते वहां हर कोई जान लेगा, वहां खबर दे रहे हैं और यहां हुक्म दे रहे हैं हर कोई आज ही जानने की कोशिश करे, आज ही जान ले, आज ही सोच ले क्या कि मकदमत लेगत क्या लेकर जा रहा है। देखे वहां जाने के बाद पता चले क्या लेकर आया हूं, अब कुछ नहीं कर पाएगा। और एक है कि आज ही इंसान ये जानने की कोशिश करे कि मैं क्या लेकर जा रहा हूं, अल्लाह का हुक्म है, जैसे नमाज का हुक्म, रोजे का हुक्म, तिलावत का हुक्म, जिक्र का हुक्म, शर्म हया का हुक्म वगैरह वगैरह बहुत सारे अहकाम है, ऐसे अल्लाह का एक ही हुक्म है वल तंजुम नफ्सुम्मा, हर कोई जान ले, हर कोई गौर करे कि मा कद्दमत लिगद, अब तो जो जिंदगी गुजरी है 50 साल 60 साल 40 साल 70 साल जिसकी जिंदगी जितनी गुजरी है वो अपनी इस जिंदगी के बारे में गौर करे कि मेरी कितनी जिंदगी गुजरी है, मैं क्या लेकर जा रहा, अगर आज ही मुझे अल्लाह की तरफ से बुलावा आया तो मैं क्या लेकर जा रहा। अगर बंदा आज ही जानने की कोशिश करे को जानना है अल्लाह का भी हुक्म है और इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में हासिबु कबल अन तुहासब, इससे पहले कि तुम्हारा मुहासबा हो अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की तरफ से हिसाब हो सब हिसाब। और इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी अलैहि सलाम ने पूरी तफसीलात भी बताई और तफसीलात के साथ साथ जगह जगह खुलासा बयान। एक मौके पे इस हिसाब का खुलासा बयान किया जो आखिर में होने वाला है, फरमाया ला तज़ूलु क़दम इब्न आदम यौमल क़ियामा, औलाद आदम बनी आदम के कदम मैदान महशर में अल्लाह के पास से हटने नहीं पाएंगे, हत्ता युसअल अन खमसिन, यहाँ तक कि 5 चीज़ों के बारे में सवालों का पूछा जाएगा। हर कोई बंदा सोचे मुझसे पूछा जाए, हर कोई क्या पूछा जाएगा, सबसे पहली चीज अन उमरी ही फी मा अपना, जिंदगी के बारे में किन जुज में खत्म, इतनी सारी 50 साल 70 साल जिंदगी को खोकर पाया क्या। अब आदमी सोचेगा भाई मैंने तो जिंदगी को खोकर बहुत कुछ पाया, हमारे घर में मकान नहीं था मैंने बहुत बड़ा बंगला बनाया, हमारे घर में आमदनी का कोई जरिया नहीं था मेरी तजारत अच्छी खासी, हमारे यहाँ कभी सवारी थी मेरे पास 70 लाख की 2-3 गाड़ियां, अल्लाह फरमाती है वल तंजुर नफ्सुम्मा कद्दमत लिगद, ये तो सब आज के लिए है, ये बताओ कल के लिए क्या लेगा, एक है हमारी आज और हमारी कल कितने घंटे की, हमारी जो आज है कितने घंटे की 24 घंटे है ना, आज कौन सा दिन था, शनिचर का 24 घंटे का और अब इतवार आ गए ये भी कितने घंटे का, तो आज भी 24 घंटे की और कल, लेकिन अल्लाह ताला की यहाँ की आज और अल्लाह ताला की यहाँ की कल ये 24 घंटे की नहीं, बहुत लंबी आज है और कल की तो कोई इंतहा नहीं है, है। एक है हमारी इज्तिमाई आज, एक है इंफिरादी आज, इज्तिमाई आज हमारी कब तक है, जब तक ये दुनिया कायम है, जब हजारों साल लाखों जब तक अल्लाह के इल्म में है ये इज्तिमाई आज, और एक है इंफिरादी आज, जब तक मैं दुनिया में जिंदा हूं ये मेरी आज, और जब तक आप में से हर कोई दुनिया में जिंदा है ये आप में से हर एक ही क्या है आज है, और जब ये दुनिया खत्म हो गई और वल बादल मौत का मंजर सामने आ गया ये सबकी इज्तिमाई कल, लेकिन ये इज्तिमाई कल इसकी कोई इंतहा, अब ये हमेशा हमेशा के लिए हमेशा
इसलिए इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आज और इस उस कल और आज की इन नियमतों और कल की नियमतों को बड़ी आसान ऐसी मिसाल के साथ समझाया कि ये मिसाल बयान करना पैगंबर करीम अलैहिस्सलाम जी की शान है और किसी इंसान के बस में कितनी आसान मिसाल के साथ फरमाई कि मत दुनिया फिर आखिरा ये आज जब तक जो दुनिया में कायम है और जो कुछ दुनिया में हमको मिल रहा है कह रहे ये उस कल के मुकाबले आखिरत के मुकाबले में बस इसकी हैसियत इतनी सी है मिस्ल मा यजअलु अहादकुम इसबअहु फिल यम कि तुम में से कोई अपनी उंगली पानी में डुबो दे और डुबोने के बाद फल यंजुर बिमा तरजिउ फिर उंगली को निकालने के बाद देखे ये उंगली किस चीज के साथ लौटी इस उंगली पर क्या लगा पानी कितना जरा सी तेल पानी तो नहीं कहेंगे तही लग गई पानी फरमाइए तही ये समझ लो ये आज है हमारी इज्तिमाई आज हमारी इंफिरादी आज और हमारी दुनिया और उसके मुकाबले में जिस समंदर से हमने उंगली बाहर निकाली ये समंदर हमारी कल ये समंदर आखिरत है तो इंसान कहेगा मैंने 50 साल 70 साल जिंदगी को बहुत कुछ पाया मकान बनाया बंगले बनाए दुकानें बनाई गाड़ियां खरीदी अल्लाह पाक ने यह सब आज का मसला है और ये भी कहने को है जो कह रहा मैं इतना सारा कमाया ये कहने को है लेकिन मैं जरा जी इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद किस अजीब गरीब अंदाज से पैगंबर ने सुना किस शफकत के साथ किस फसीह बलीग अंदाज से समझाते लेकिन फायदा जब होगा जब इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक नसीहत को बंदा नुस्खा शिफा समझ कर इस्तेमाल कर अमल के जज्बे से क्या फरमाया यकूल अब्द माली माली इंसान कहता रहता है मेरा माल कहते ना फला जगह मेरी इतनी दुकानें हैं एक मकान यहाँ है दूसरा मकान जम्मू में तीसरा डोडा में एक श्रीनगर इतनी दुकानें डोडा में और इतनी इस्लामाबाद में इतनी दुकानें फला जगह इतनी कीमत की एक गाड़ी वगैरह वगैरह इस सब को क्या कह रहा है ये किसका है मेरा इतनी जमीन और जो इसके जान पहचान वाले हैं उनसे भी अगर आप पूछेंगे ये चीज किसकी ये किसकी ये किसकी ये माल किसका वो भी क्या कहेंगे फुला जो हमारा जान पहचान वाला है हमारा पड़ोसी और अगर आप सरकारी रिकॉर्ड चेक करवाएंगे वहां भी किसके नाम से निकली उसी के नाम से तो खुद भी कह रहा मेरा उसके जान पहचान वाले भी कह रहे हैं फुला की और सरकारी रिकॉर्ड भी कह रहा फुला लेकिन इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु फरमाते हैं कहता तो है ये माल ही माल लेकिन हकीकत क्या है फरमा इन माल मिम्मानी सला याद रखे जिस सब को कह रहा है मेरा है इसकी जान पहचान वाले कह रहे मेरा दिल फुला का है सरकारी रिकॉर्ड कह रहा फुला का है लेकिन इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं पर इन मालहु मिन माली सला हकीकत में इसके सारे माल में से असल इसकी कुल तीन चीजें बाकी क्या क्या फरमा अकल अपना जो खाया और हजम कर लिया वो अपना और खाता भी इंसान अपने अख्तियार से नहीं कि कोई जमा करेगा कि खूब खाऊंगा बल्ला नहीं खा पाएगा वो कितना खाएगा वो पहले से तय शुदा है इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बंदा इंसान रहमी मादर में जाली इन नुतफा जाली इन अलाका जाली इन मुस्बा फिर उसके बदन में रूह डाली जाती है और अल्लाह ताला इस बंदे के लिए कुछ कुछ लिखते हैं जाती है उसमें एक एक दुनिया में कितना रहेगा
इसको मैं अपने समझाने के लिए अपने अल्फाज में ताबीर करता हूँ, वह इस इंसान को दुनिया में रहने के लिए वीजा रख गया और बड़ा नाजुक वीजा, दुनिया के वीजा की तरह दुनिया में जब किसी दूसरे मुल्क में जाना होगा वीजा लग जाएगा, पहले बताया जाएगा आपका वीजा 6 महीने का है, 4 महीने का है, 1 साल का है, फिर उस वीजा में कमी बेशी भी हो इजाफा भी हो सकता है, और अगर एक बार का वीजा खत्म हो गया आप वापस आ गए दोबारा वीजा लग सकता है, लेकिन रब्बुल आलमीन की तरफ से मेरे लिए आपके लिए इस दुनिया में आने के लिए जो वीजा लग गया मतलब बहुत नाजुक, बहुत नाजुक, एक तो इस कैदबार से भी ना रुके पता ही नहीं कितने झटका कितने साल आपने किसी को पता है कुछ। हाँ बंदा हमेशा यह सोच करे छोटा बड़ा मर्द औरत कि हो सकता है इसी साल मेरी जिंदगी का वीजा खत्म हो सकता है, इसी महीने खत्म हो सकता है, इसी हफ्ते खत्म हो सकता है, आज की रात और कल के दिन ही में खत्म हो। रुख्सत करने वाली की नमाज पढ़ो, इसका एक मतलब ये बयान किया गया है कि हर नमाज ये समझ कर पढ़ ले शायद यही मेरी आखिरी नमाज, बड़ा नाजुक वीजा है पता नहीं कब तक का, और इस वीजे में किसी भी कमी बेशी का इम्कान नहीं है। वाले थोड़ी सी और मोहलत मिलती अल्लाह किसी को भी कोई मोहलत नहीं मिलेगी जब जिंदगी का वीजा चलिए वीजा खत्म हो गया और दुनिया से चला गया दोबारा वीजे पर आ जाए तो बड़ा ना एक तो वीजा लिख के जाता है कब तक दुनिया में जाएगा, और दूसरा इस वीजे की मुद्दत में जो दुनिया में रहने के लिए उसको मौका दिया गया जितनी जिंदगी का वीजा है उसमें कितना खाएगा पिएगा वो कोई नहीं सकता है, तय है वो इस तरह तय है न कोई कम खा सकता है और न कोई ज्यादा, वो यूं चाहे कि थोड़ा खाकर जाऊंगा फरमान इन नफ्सा लन तमूता हत्ता तस्तकमिल रिज़्क़ा, हरगिज़ हरगिज़ किसी की मौत नहीं आ सकती जब तक कि अपना वो मुतय्यन हिस्सा पूरा न कर। और फरमाया कि इंसान की रोजी उसकी तलाश में उसी तरह रहती है जिस तरह मौत तलाश में रहती है, मौत किसी का पीछा नहीं छोड़ती अपने वक्त पर अपनी जगह है। तो क्या फरमाया कि बनी आदम कहता है मेरा माल मेरा माल, इसका माल कुल कितनी चीज है, पहली चीज क्या बताया मा अकला फअफना, जो कुछ खा लिया हजम कर लिया, इस पर मैंने कहा था ये खाना भी इख्तियार है कि मैं भूखा नहीं, कोई अरबपति खरबपति हो वल्ला सुम्मा वल्ला अपने मुकद्दर से एक दाना ज्यादा और अपनी मुकद्दर से पानी का एक कतरा और एक सांस का इजाफा और किसी के पास कुछ न हो वो भी अपने मुकद्दर से कम, तो फरमा मा अकला फअफना, जो कुछ खाया हजम कर ले वो अपना, अंदर जब कुछ खाएगा जब तो कुछ कर पाएगा, अब लबिसा फअबला या अपनी जिंदगी में जो कुछ पहना और पहनकर वो सीधा कर दिया, अगर वो सीधा नहीं किया बल्कि वो जैसे आज का तो बहुत सीधा होने का तस्वीर ही तो इसलिए फरमा बिल्कुल बहुत सीधा अब इस्तेमाल के लायक नहीं ना, अगर इस्तेमाल के लायक रहा फिर इसका पूरा नहीं, इस्तेमाल के लिए कोई दिन फिर दूसरे इस्तेमाल करें, आओ लबी साफ आओ अबला अब आता फतना या अपनी जिंदगी में अपनी आखिरत बनाने के लिए खर्च
कर लिया, फक्तना अपने लिए ज़खीरे आखरत। ये तीन चीजें आप, और उसके अलावा जो उसका क्या है फरमा, वमा सिवा ज़ालिक, इन तीन चीजों के अलावा जो भी कुछ है जिसको ये कह रहे हैं मेरा है, उसके गांव के चार वाले सरकारी के घर सब कह रहे हैं खुदा का है। बुजुर्ग फरमाते हैं वमा सिवा ज़ालिक, इन तीन चीजों के अलावा जो भी कुछ है फहुवा ज़ालिमुन, ये सबको अपना कहने वाला मेरा कहने वाला दुनिया से जाएगा। वह तारिकुहु लिन्नार, और छोड़ेगा किसके लिए, और लोगों से ये मुराद नहीं कि मेरी औलाद खाएगी, नहीं नहीं, औलाद के लिए जो मुकद्दर है वो उतना खाएंगे। बिला वजह इंसान अपनी कीमती जिंदगी को सिर्फ दुनिया के माल दौलत के लिए जाया करता है। माल दौलत कमाना मना नहीं, लेकिन मकसद, मकसद इजाजत है, जरूरत है, लेकिन जरूरत को हासिल करने के लिए चंद चीजों का लिहाज जरूरी है। सबसे पहली चीज यह है कि इंसान जो कुछ कमाए हलाल तरीके से, हराम और मुसलमान इसका कोई जोड़ है ही, शरीयत में हलाल और हराम का बहुत लिहाज, और हलाल और हराम सिर्फ खाने पीने में नहीं, हर चीज में हलाल और हराम, देखने में हलाल और हराम, बोलने में हलाल और हराम, सुनने में हलाल और हराम, लिबास में हलाल और हराम, मकान में हलाल और हराम, कमाई में हलाल और हराम, खर्च में हलाल और हराम, खुशी में हलाल और हराम, गनी में हलाल और हराम, हर चीज में हलाल और हराम कर जाता है। तो सबसे पहली चीज आदमी जब कमाए हलाल, और दूसरी भी शर्त यह है कि इस कमाने को मकसद न बनाए, जरूर, और तीसरे अच्छी नीयत के साथ कमाए। इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन तलब दुनिया हलाला, जिसने हलाल तलाश किया माल दौलत, नीयत क्या है फरमाया, तीन नीयतें। सबसे पहली बात इसमें एक तो हलाल, दूसरे मकसद बना करनी जरूर समझ कर, और कमाने से पहले खर्च ही नहीं है, क्योंकि कमाना मकसूद नहीं, कमाना क्या है जरूर, इसलिए उन जरूरतों को पहले तय कर ले कि मैं कमा क्यों रहा हूं। फरमाया मन तलब दुनिया हलाला, हलाल कमाया, क्यों कमाया, सबसे पहली गलत यह है कि दूसरे के सामने हाथ फैलाना, इसलिए कि ईमान वाले बंदे का हाथ जब भी फैले तो एक वादा हो अल्लाह की बारगाह में हाथों का फैलना अल्लाह अकबर, अल्लाह की बहुत बड़ी अता है, अल्लाह इस अता को और इस एहसास को हमारे साथ हमेशा कायम, और गैरुल्लाह के सामने हाथ फैलाना ये इंतहा दर्जे की जिद्द। इसीलिए इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम का एक तरफ तो ये फरमान है कि अस्वाल सवाल करना, दूसरे के सामने हाथ फैलाना जिद्द, और अल्लाह की बात में हाथ फैलाना, फरमाया कि जिस बंदे के साथ अल्लाह भलाई का इरादा करते हैं तो उसके लिए अपनी बारगाह में मांगने के दरवाजे खोलते हैं, उसको खूब मांगने की तौफीक अता करते हैं। अल्लाह हम सबको मांगना नसीब करे। आज उम्मत के से मांगना छूटा जा रहा है, इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से इतना मांगा अल्लाह, और क्या अजीम शान अल्लाह, अल्लाह है। अभी हमारे साहब साहब ने हमारे यहाँ मजलिस थी तो मैं एक बात सुनाई, इमाम हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम के दुआ के सिलसिले, एक दहरिया था, दहरिया कहते हैं जिसको लोग अल्लाह का अल्लाह को मानता ही, तो उस दहरिये ने कहा मैं अल्लाह को तो नहीं मानता अल्लाह, लेकिन मोहम्मद की अजमत का कायल,
अल्लाह को तो मानता नहीं, लेकिन मोहम्मद की अजमत का लोगों ने पूछा क्यों, कहा आपकी दुआओं की वजह से, आप तो दुआएं मांगते हैं, ये आपका जिंदा मौजूदा है। तो इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद बहुत अल्लाह से मांगता और रहती दुनिया तक अपनी उम्मत के लिए मांग कर इंसानियत के लिए मांग। हम जो इस वक्त बेशुमार जराइम के बावजूद, बदकारियों के बावजूद, मुख्तलिफ तरीकों से हराम के अंदर मुब्तला होने के बावजूद दुनिया में जिंदा है, ये हुजूर के मांगने की बरकत है। इज्तिमाई अज़ाब नहीं आता, आज उम्मत से मांगता जा रहा है। अल्लाह हमारे मांगने के दरवाजे खोल दे। मैं गुजारिश किया करता हूँ अपने तलबा से और दूसरों से, अल्लाह से खूब मांगे और अपने लिए ही नहीं, अपने लिए, घर वालों के लिए, उम्मत के लिए और इंसानियत के लिए, कयामत तक के आने वाली नस्लों के लिए मांगा करें। जब कयामत तक के आने वाली नस्लों के बारे मांगा करेंगे और मांगने की आदत बनाएंगे तो जो जो हमारी कोई नस्ल दुनिया में आती रहेगी, हमने जो अल्लाह की बारगाह में मांगा होगा वो उनकी तरफ मुतवज्जो। इसके वक्त इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अलैहिस्सलाम के जितने उम्मती दुनिया में मौजूद हैं, इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकद्दस दुआओं के साए में हम जी रहे हैं। अल्लाह उन मुकद्दस दुआओं का साया हमेशा हमारे घरों पर कायम रहे, उन्हीं मुकद्दस दुआओं के साए में जिंदा रहना नसीब हो, उन्हीं मुकद्दस दुआओं के साए में हमें मौत आता हो। तो मैं क्या अर्ज कर रहा था, मन तलब दुनिया हलाल हलाल तरीके से तलाश की, क्यों, इस्तेफाफन अनिल मसअला, अपने आप को सवाल से किसी के सामने हाथ फैलाना। और दूसरी नियत क्या है, वसाइन अला अहले, अपने अहल वयाल के लिए भी कोशिश कर रहा है, उनको भी हलाल तरीके से उनकी जरूरियात, क्योंकि दुनिया का ये तो हमारा ईमान, हमें भी जो मुकद्दर में वो आकर रहेगा हमारी औलाद को, लेकिन दुनियादार असबाब है, इसलिए असबाब के दर्जे में अपने अहल वयाल के लिए भी फिक्र कर रहा है, मेहनत कर रहा है, कोशिश कर रहा है, दो नियत। और तीसरी नियत क्या है, वतअत्तुफन अला जारे, अपने पड़ोसी के लिए भी उसका भी जज्बा है, उनके भी कुछ काम आऊं किसी जरूरतमंद के, पड़ोसी का रिश्ते पड़ोसी का बहुत ज्यादा हक है। इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे पड़ोसियों के बारे में जिब्रील अलैहिस्सलाम इतनी ताकीद करते रहे, अल्लाह के हुक्म से इतनी ताकीद, मैं ये समझने लगा शायद पड़ोसी को वरासत में शरीक कर दिया है। और हमारा पड़ोसी के साथ क्या था, इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यूमिनु अहदुकुम हत्ता यामना जारहु बवाय बवाय, हरगिज हरगिज उस वक्त तक तुम में से कोई कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक के उसके पड़ोसियों को उसकी तरफ से हर एतबार से इत्मीनान। पड़ोसी को मान, मेरा जो पड़ोसी, मैं कहीं भी जाऊं मुझे कम से कम अपने पड़ोसी की तरफ से किसी तरह का कोई खतरा, बल्कि मेरा ऐसा पड़ोसी है वो हमेशा मेरी गैर मौजूदगी में मेरी हमदर्दी करेगा, मेरी मेरे माल की, मेरे सामान की, मेरे घर की हिफाजत करेगा। वो इंसान जिसका पड़ोसी उसको हर वक्त खतरा लगा रहता है, अगर मैं कहीं गया पता नहीं पड़ोसी क्या नुकसान पहुंचाए, ये इस बात की अलामत है जो मतलूब ईमान है इस पड़ोसी के पास, क्योंकि इसका पड़ोसी इसके शर से मालूम, इसके पड़ोसी को हर वक्त इसके से खतरा लगा हुआ रहता है। और पड़ोसी के लिए हम मजहब होना शर्त नहीं, कोई भी पड़ोसी हो, मोमिन हो या गैर मोमिन हो, पड़ोसी का लिहाज पड़ोसी होने की वजह से। एक मौके पर
सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनके घर में बकरी ज़िबा हुई। जब वापस आए तो अब्दुल्लाह इब्न उमर ने अपने घर वालों से बार बार पूछा, क्या तुमने हमने हमारे यहूदी पड़ोसी के लिए कुछ भेजा? क्या हमने हमारे यहूदी पड़ोसी के लिए इसमें कुछ भेजा? ये बार तो वतफन अला जारी, पड़ोसी का चूंकि ज्यादा हक है, मुराद कोई जरूरतमंद हो उसकी अभी कौन काम आओ। अगर दो जरूरतमंद है, एक जरा दूर का है और एक क्या है पड़ोस का है, और हमारे पास इतना है कि हम एक पड़ोसी के साथ हमदर्दी कर सकते हैं, तो किस वाले की कहे? और इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी यहां तक फरमाया कि वो बंदा मोमिन नहीं जो खुद और उसके घर वाले शिकम शेर होकर रात गुजारते हैं इस हाल में, उसका पड़ोसी और उसके बीवी बच्चे भूख की हालत में रात गुजारते, और यहाँ लाखों नहीं अरब करोड़ों जमा है और पड़ोसी बेचारा खाने के लिए तरस रहा है, कपड़े के लिए तरस रहा है। हमने अपनी बेटी और बेटी की शादी पर 50 लाख रुपए खर्च कर दिए, हमारे घर की घर का पड़ोसी उसकी बेटियां 30 साल की उम्र को हम उनकी हमदर्दी क्या करते, हम उनकी बेटियों के निकाह में रुकावट बन गए। जब हमने अपने बेटे अपनी बेटी के निकाह पर 50 लाख रुपए खर्च कर लिए, उस बेचारे का 50 हजार भी ये माल दौलत क्यों ही नहीं, ये बहुत बड़ा इम्तिहान है, बड़ा सख्त इम्तिहान है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि मन तलब दुनिया हलाला इस्तेफाफ मसला वसाइन आला अपने लिए कमा रहा था कि मेरी जरूरत पूछो हलाल दे, किसी के सामने हाथ फैलाना न पड़े। मेरी मेरे अहल वयाल की, चूंकि अहल वयाल का हक सबसे पहले है, एक आदमी बाहर तो बहुत सखावत कर रहा है, अपने घर वाले की जरूरियात में वो कुछ कर रहा है नहीं। फरमा वक्त भी मन का हो, जब खर्च करने का मौका आ जाए सबसे पहले अपने अहल वयाल से कर शुरुआत। और बस अलग वता तुफन अलग जारी, इसका क्या इनाम है? फरमा लती अल्लाह तआला यौमल कियामा व वजहुहु मिस्कुल कमर लैलतल बदर। ये हलाल कमाने वाला, जरूरत समझकर कमाने वाला, कमाने से पहले खर्च का जज्बा रखने वाला, अपने ऊपर खर्च करने का जज्बा, अपने अहल वयाल पर खर्च करने का जज्बा, अपने पड़ोसी जरूरतमंद खर्च करने का जज्बा पहले से है। फरमा अल्लाह से इस हाल में मुलाकात करेगा जो उसका चेहरा चौदहवीं रात की तरह रोशन और तमाम। लेकिन अगर इस माल दौलत की कमाने को मकसद ही जमा नहीं बना, वमन तलब दुनिया हलाला जिसने हलाल तरीके से कमाया, लेकिन कमाया क्यों? फरमा मुकासिन सिर्फ माल दौलत बढ़ाने के। अल्लाह 50 साल जिंदगी के गुजर गए कमाते कमाते, लेकिन पेट नहीं भरता। तो इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अली अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इंसान बनी आदम पूरा होता रहता है लेकिन उसके अंदर दो खसलतें जमान रहती है, एक माल की हिरस और एक ज्यादा जीने की हिरस। तो मन तलब दुनिया हलाला, फरमाया अगर इस इंसान के पास दो जंगल माल दौलत सोने चांदी के हो, तीसरे की तलाश करेगा। और फिर फरमाया पैगंबर अलैहिस्सलाम ने इसके पेट को कब्र की मिट्टी के अलावा कोई चीज नहीं भर सकती। मन तलब दुनिया हलाला मुकासिरा, हलाल कमा रहा लेकिन क्यों? माल दौलत को बढ़ाने की, पूरी जिंदगी माल के पीछे चली गई। मुफाखिर फख्र करने के कमा, अपने मकान के जरिए दूसरों को फख्र, अपनी गाड़ी के जरिए, अपनी सवारी के जरिए, अपने लिबास के जरिए वगैरह वगैरह, मुराइयन दिखलावे के लिए कमा।
फरमा लबी अल्लाह ताला वह अलैहि गज़मान, ये अल्लाह से मुलाकात करेगा इस हाल में कि अल्लाह ताला इस पर क्या होंगे गज़बनाक। तो मैं अर्ज कर रहा था, अल्लाह ताला फरमाते हैं, हुक्म देते हैं, वल तंजुर नफ्सुम मा, हर कोई गौर करे, हर कोई सोचे, क्या मा कद्दमत लिगत, मेरी जो जिंदगी अब तक गुजरी है मैंने हासिल क्या किया है। जब अल्लाह ताला कल मैदान महशर में पूछेंगे, अल्लाह के फिर पूछा जाएगा जिंदगी के बारे में, फी मा अपना कहां खत्म, क्या लेकर आए, वह अन शबाबी फी मा अबला जवानी के बारे में किन काम में सरफ, वह अन माल ही मिन अय्न कसबा व फी मा अनफक, माल के बारे में दो सवाल, मिन अय्न कसबा कहां से कमाया, हलाल हराम जायज नाजायज का लिहाज रखा कि इसकी परवाह किए बगैर कहां रह रहे, वह फी मा अनफक और खर्च कहां किया, और वह माजा अमीला इमा अलिमा और जो कुछ जानते थे उस पर अमल किया। कौन मुसलमान नहीं जानता कि नमाज फर्ज, कौन मुसलमान नहीं जानता कि हमारी माएँ बहनें बेटियां बच्चियां उन पर बालिग होने के पर का फर्ज, कौन नहीं कमा जानता कि हलाल कमाने की इजाज़त है और हराम कमाना जुर्म वगैरह, माजा अमीला इमा अलिमा। तो एक है वहां जाने के बाद पता चले अलिमत नफ्सुम्मा अहदर, और एक है कि आज भी जानने की कोशिश करे, अगर आज जानने की कोशिश करेगा बंदा अपना मुहासबा करेगा, सोचेगा कि भाई मेरी जिंदगी के 50 साल 60 साल 30 साल 40 साल गुजर गए, मैंने हासिल किया है, मैंने किस तरह जिंदगी गुजारी, तो हम में से हर कोई इस नतीजे पर पहुंचेगा कि रब्बुल आलमीन मुझे जिस तरह जिंदगी गुजारनी थी नहीं हो पाया, हर किसी को इकरार अगर कोई ये समझता है कि हाँ मैंने ऐसी जिंदगी गुजारी जैसी गुजारनी चाहिए थी, तो वो ये हमारे बुजुर्ग थे वो फरमाते थे जब तक बंदे को नमाज के बाद नेकियों के बाद ये एहसास हो यार जैसे कर जैसी नमाज होनी चाहिए थी ऐसी तो नहीं, क्या बहुत मिली मत फरमाए, जिस दिन बंदा ये समझ ले वाकई आज मैंने नमाज पढ़ी, फरमाते थे ये दिन मातम कर देना। तो कौन ये दावा कर सकता है कि मुझे जैसी जिंदगी गुजारनी थी मैंने ऐसी गुजारा, हर किसी को इकरार होगा एहसास होगा जैसी जिंदगी गुजारनी थी जो कुछ करना चाहिए था नहीं किया, और जो थोड़ा बहुत किया जैसे कर सकता था नहीं किया, और जो नहीं करना चाहिए था रब्बा मेरे जरिए बहुत खुश हो गए। इस एहसास के बाद इंसान के अंदर जो नदामत पैदा होगी, इस नदामत को इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम अत्तौबा, नदामत तौबे का पहला सूरह पहली सीढ़ी, जब नदामत होगी तो अल्लाह ताला की बारगाह में अपने हाथ फैलाए, अल्लाह ताला को बार बार अपनी बारगाह में हाथ फैलाने की तौफीक, याद रखें जब बंदा गुनाहों के अंदर मुब्तला हो जाता है तो जहां और चीजें छिप जाती हैं तो अल्लाह की बारगाह में मांगना भी छिप जाता है, अल्लाह बचाए अल्लाह बचाए अल्लाह बचाए, अल्लाह से मांगेगा और रब्बुल आलमीन से अहद करेगा परवरदिगार मुझसे बहुत कुछ हो गया जो नहीं होना चाहिए था, आज मैं आपकी बारगाह में तौबा करता हूँ, माफी मांगता हूँ और ये अहद करता हूँ आइंदा में हद तक इम्कान कोशिश करूंगा जिंदगी आपके फरमान के मुताबिक अल्लाह की जात से इस तरह के तौबा से बंदे के गुनाह माफ। लेकिन एक है गुनाह और एक है हुकूम, तौबा करने से गुनाह माफ हो जाते हैं लेकिन हुकूम का अदा करना फिर भी लाजम है। हुकूम दो तरह की, एक है हुकूकुल्लाह और एक है हुकूकुल्लाह। हुकूकुल्लाह में सबसे अहम हक है नमाज, हर बंदे पर पांच वक्त, मोमिन और बेनमाजी इसका कोई जो एक बार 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 अर्ज किया करता हूं, सहाबा और खैरुल कुरून का जो जमाना था उसमें अगर किसी बस्ती का मस्जिद के से मुतलिक कोई मुख्तरी मस्जिद में नजर नहीं आता तो तीन चीजों में से एक चीज समझी जाती, पहले अच्छा गुमान, एक गुमान ये शायद कहीं बेचारा बस्ती से बाहर गया होगा,
जब दौड़े का आदमी यहाँ का आदमी राम बन गया, खासे गया होगा, तो यहाँ नमाज पढ़ने थोड़ा है, वो ही पढ़े। तो पहला एहतिमाल ये होता था शायद कहीं गया हो बस्ती में, और अगर बस्ती में है तो फिर दूसरा एहतिमाल हतर इमकान हुस्ने सब कि बेचारा शायद इतना बीमार होगा, वो बीमारी की वजह से नहीं आ सकता। अगर ये दो चीज़ नहीं, न तो बस्ती से बाहर है और न कोई इतना बीमार है, फिर तय शुदा होता था वो मुनाफिक थे। क्योंकि मुसलमान हट्टा कट्टा होकर नमाज छोड़ रहे मस्जिद में ना आए ये बोल नहीं सकते। इसीलिए इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निफाक खुला हुआ निफाक उस बंदे का तर्ज अमल जो अल्लाह की के मुनादी की निदा को सुनता है लेकिन टफ से मसूर। तो तौबा कर ली, जो हुकूक है सबसे अहम हक नमाज, उसको 5 साल मान लीजिए समझने के लिए, 5 साल से वो बालिग हो गया है और 5 साल से नमाज नहीं पढ़ रहा, आज उसने तौबा की और अहद किया आइंदा नमाज की पाबंदी, तो नमाज न पढ़ने का गुनाह तो माफ हो गया, लेकिन ये पिछली नमाजें जो हुकूक खुला है इनको आहिस्ता आहिस्ता अदा कर पाए, आइंदा की नमाजें पाबंदी से और आहिस्ता आहिस्ता पिछली नमाजें भी, उसको हम क्या कहते कजाई। ऐसे ही जैसे नमाज के लिए कजाई हुई ऐसे रोजों की भी कजाई हुई। 5 साल से बालिग है, दीन से गाफिल था, न रोजे भी नहीं रखता था, अब तौबा कर लिए और रोजे रखने शुरू कर लिए। कह रहे हो जो पिछले साल के 5 साल के रोजे हैं, 5 महीने के 5 रमजान के, उन रोजों को आहिस्ता आहिस्ता अदा कर, इनकी भी कजाई हुई। 5 साल से वो मालदार है और बालिग है, अब जकात देनी शुरू की तौबा करके, वो जो पिछले सालों की जकात है उस जकात को भी उलमा से पूछ पूछ कर, ये तो हुकूकुल इबाद हुकूक होता, और इससे ज्यादा नाजुक मामला है हुकूकुल इबाद, बहुत नाजुक मामला है। इसीलिए इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि भाई जिस बंदे पर उसके किसी भाई का किसी दूसरे का कोई हक हो, फल यतहल्लल मिनहु यौम, आज ही अदा करे, इसे अदा तो करना है, अब या तो यहाँ अदा करेगा या वहाँ। इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी ने फरमा यही अदा कर, इसलिए कि यहाँ अदा करना आसान, किसी का पैसा हड़प कर लिया था, गसब कर लिया था, अदा कर मजबूरी करके, नहीं तो मकान बेचे झोपड़ी में गुजारा करे, लेकिन दूसरे के हुकूक लेकर पढ़ना फल ये तहल्लल मिन हुर यौम आज ही अदा कर करा दे, कबल अल्लाह यकुन दीनार वला दिरहम, इन्हें कल का न रखे वही कल, आज का मतलब क्या है जब तक दुनिया में जिंदा है, किसी का माली हक अदा किया गसब किया अदा कर, और इस माली हुकूक में सबसे अहम जो जिसमें हम उमूर मुबतला है वो है वरासत का मामला। अब्बा जी का इंतकाल हो गया, उसने अच्छी खासी जमीन छोड़ी, लड़कों ने सारी जमीन पर कब्जा जमा लिया और अपनी बहनों को कुछ नहीं, याद रखें वरासत का मसला बड़ा नाजुक है। मैं अक्सर गुजारिश किया करता हूँ नमाज का हुक्म ताकी रोजे का, लेकिन अल्लाह ताला ने नमाज और रोजों की तफसीलात की बयान इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजीद तफसीलात अइमा मुज्तहिदीन ने बयान। दो मसले ऐसे हैं जिनमें अल्लाह ने तफसीलात को बयान किया, एक मुहर्रमा यानी वो औरतें जिनके साथ निकाह करना क्या है हराम, हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम, पूरी तफसीलात बयान करने के बाद फरमाया वो हिल्लतुकुम मा वरा ज़ालिकुम, इन औरतों के अलावा जिनका उसमें तज़किरा किया गया ये तो हराम है, उनके अलावा जितनी औरतें उनके साथ तुम्हारा निकाह करना क्या है हलाल। और दूसरी जो तफसीलात अल्लाह ताला ने बयान की वो वरासत, और सबसे पहला मसला अल्लाह ताला ने औलाद ही का बयान किया, क्या युसीकुमुल्लाह, अल्लाह तुमको वसीयत करता है ताकि ये हो, यहाँ किसी को के अब्बा ने मरते वक्त वसीयत की हो कि भाई मुझे दफन करना और अपने सहन, अरे सहन दफन करने की जगह, अरे मेरे अब्बा ने वसीयत की है, चाहे खिलाफ वसीयत की हो
याद रखें, अगर किसी ने कोई खिलाफ शरा वसीयत की है उस वसीयत का पूरा करना जायज। और यह अल्लाह हुक्म दे रहे हैं, पर यूसीकुम अल्लाह वसीयत करता है ताकि यह हुक्म देता है किसके बारे में, फी औलाद, सबसे पहले औलाद के बारे में क्या हुक्म दे रहा है। लिज़करी मिस्लु हज़्र उन्सैयैन, एक मर्द के लिए दो औरतों के बराबर, यानी अगर अब्बा जी का इंतकाल हो गया, दो बहनें हैं एक भाई है, यानी तीन औलाद है उसकी, दो बेटियां एक लड़का, तो कुरान ने खुद तकसीम कि जितना दो बेटियों को मिलेगा उतना किसको मिलेगा, अल्लाह ने पहली बेटी को, बेटी को डबल दिया, लेकिन कितना जालिम भाई है कि डबल पर भी इसका पेट नहीं भर गया, वो जो बहन का सिंगल था वो भी आप और फिर अपने आप को मुतमिन करने के लिए उसको पटवारी वटवारी के पास ले गया और उससे अंगूठे लेवा, अंगूठे करवा, याद रखिए इन अंगूठे को ही लेवा। इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी ने सब शिक्षा फरमाते हैं, ला यहिल्लु मालु इम्रिन मुमिनिन इल्ला बितीबी नफ्सि, किसी भी मुसलमान का माल हराम नहीं है जब तक कि दिल की खुशी से हो। अब हमारी बहन को पता है यहाँ तो कोई देता ही नहीं बहनों को, अगर मैंने अपने भाई से हिस्सा मांगा तो मेरे लिए हमेशा के लिए दरवाजे बंद हो जाए। तो बेचारी शर्म के मारी मारे अंगूठे को एक बात, और दो मिनट के लिए मान लीजिए उस बहन ने सच्चे दिल से तुमको बकरी दिया, बहन के अंदर इतनी हमदर्दी, उसको अल्लाह ने सिंगल दिया हमको डबल दे दिया, वो अपना सिंगल भी तुमको देने को तैयार है, हमारी बहन को क्या हुआ, हमको तो उसको कहना चाहिए कि बहन मैं मर्द हूं, मैं कोई भी काम करके गवा सकता हूं, आप जाऊंगी कहां से, आपको जितना मिल रहा था अब्बा की शरण मैं अपनी तरफ से कितना तुमको मजीद दे देता हूं। कल अगर वो बेचारी हालात ऐसे होते हैं शादी के बाद कभी शोहर तलाक देता है, कभी शोहर मर गया, और यहाँ के हालात ऐसे हैं अब निकाह होना ही मुश्किल हो, अब उनको भाई भी बात मरतबा तंग आ जाते हैं, अगर भाई ने बहन का ख्याल रखा भी, आपकी जो बीवी साहिबा है उसके उसकी आंखों में वो जैसे कांटा बहुत बुरा लगता है, तो कांटे की तरह आपकी बहन आपकी बीवी की आंखों में, अगर आपने उसका हिस्सा लिया होता उसके लिए भी एक जाहिरी सहारा था। तो ये किस बात में अर्ज की थी बात, हुकूकुल इबाद, फरमाया आज ही अदा करो इससे पहले कि वो दिन आ जाए यौम मिन क़ब्ल यानी यौम मन आखिरी जमा होंगे, माल दौलत कुछ नहीं होगा, अदा करना पड़ेगा, और अदा करेगा किसके लिए, फरमाया नेकियों के लिए, फरमाया इन कानों में अमल सालेह, अगर इस बहन के हिस्से को हड़प करने वाले के पास, किसी की जमीन हड़प करने वाले के पास, किसी का माल हजम करने वाले के पास, किसी की रिश्वत करने वाले के पास, किसी को गालियां देने वाले के पास, किसी को मारने वाले के पास नेकियां होंगी, उखिल मिन्हु बिकद्र मज़लिमत बकद्र ज़ुल्म, इस ज़ालिम की नेकियां लेकर उन मज़लूमों को देंगी जाएंगी। वह इन लम्हे कुल्लो हसनात, अगर नेकियां हैं नहीं या नेकियां हो गई पूरी लेकिन अभी हुकूक अदा, मिन साहिबी इस मजलूम के गुनाह उठाकर इस जालिम के खाते में डाल दिए। इसीलिए इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर सहाबा से फरमाया, कभी कभी पैगंबर अलैहिस्सलाम कोई अहम बात समझाने के लिए पहले सवाल किया करते, जैसे एक मौके पर आपने इरशाद फरमाया जानते हो गइबत क्या है, गइबत कितना बड़ा गुनाह है कबीरा, और कितना फरमा अल गइबत अशद मिन सिना से भी बड़ा, और अल्लाह ने हुक्म या अय्युहल्लज़ीना
वला यक्तब बातुकुम, एक दूसरे की गिबत न करें। तो अर्ज किया आपने फरमाया अतदरुना मालूम है गिबत किसको कहते हैं? सहाबा की आम आदत थी ऐसे सवाल के जवाब में अर्ज किया करते थे अल्लाह व रसूलू आलम, अल्लाह उसका पैगंबर ज्यादा जानता है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फिर फरमाया जिक्रों का अखा का बीमा यकरा, गीबत यह है कि तुम अपने भाई का ऐसा तस्करा करो कि अगर उसको पता चल गया ये मेरे बारे में ये बातें कर रहा था, यकरा उसको नागवार गुजरे। साहबा कोई बात सुनते थे तो वो अमल के लिए सुनते थे, वो समझ हर साहबी समझता था ये मेरे लिए, इसलिए कोई भी इसका फॉर्म पेश कर। तो अल के एक साहबी ने अरअयत इनकान फी अखी माकूल, ये तो बताइए अगर मेरे भाई के अंदर कोई ऐसी चीज है जो मैंने बता दी, मैंने कोई गलत इल्जाम उसको नहीं लगाया, सच्ची बात है उसके अंदर है कि उसका मैंने तस्करा किया, क्या जब भी गीबत है? आपने फरमाया इनकान फी अखी का मान कबूल था, अगर तुमने अपने भाई के बारे में कोई ऐसी बात कही जो वाकई उसके अंदर है जब ही तो गीबत है, और अगर तुमने ऐसी बात कही जो उसके अंदर है नहीं तो तुमने बोहतान बांधा। इसी तरह एक मौके पर पैगंबर अलैहिस्सलाम ने सहाबा से सवाल किया अतदरुना मनिल मुफलिस, जानते हो मुफलिस कौन है? ये ऐसा सवाल था, इसका जवाब सहाबा ने अर्ज किया, यह अल्फाज अर्ज किए मन ला दीना लहू वला मता, हम तो मुफलिस और नादान उसको कहते हैं जिसके पास दीनार दराहिम माल दौलत। पैगंबर ने क्या जवाब दिया? हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह नमाजी हैं, अल्लाह नमाज उम्मत आए हुए, ज़कात भी देते हैं, हज भी करते हैं, तरह तरह की नेकियां भी करते हैं, लेकिन हमारे लिए भी चौंकने वाला है कि मामला होशियार होने की जरूरत है कि कहीं हम इसके मिजाज को नहीं। फरमाया अल मुफलिस फीना, इसको जरा तवज्जो से सुन ध्यान से और अपना मुहासबा करके फरमाया अल मुफलिस फीना मैं याती बिसलातिन व सदकतिन व हज, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो इस दुनिया से नेकियां लेकर गया, नमाजें लेकर, सदकात खैरात लेकर, हज लेकर। वो जो कहा ना अलिमत नफ्सुम्मा, हर कोई जान लेगा क्या लेकर, तो ये नेकियां लेकर गया था, लेकिन साथ साथ फरमाया शतम आजा, किसी को गालियां जरा हाजा, इसको मारा था, अखजा माल हाजा, दूसरे का मार लिया था। मेरे ये सारे के लोग सारे लोग आए थे, जिसको मारा था वो भी, जिनको वो भी आएंगे, जिनको गालियां की थी वो भी आएंगे, जिनकी गीबतें की थी वो भी आएंगे, और जिनका माल हड़प किया था वो भी आएंगे, और ये सारे आकर इसकी नमाजों को लेकर, इसके रोजों को लेकर, इसके हज को लेकर, और इसकी तरह तरह की नेकियों को लेकर जाएंगे, और ये ले जाएगा खालिया, और ये है मेरी उम्मत का। इसलिए बुजुर्गों दोस्तों, ये जो अल्लाह पाक ने हमको जिंदगी दी है, हमारी जिंदगी बहुत एक हम इस साबक जिंदगी को बार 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 सोचना है, और खुद अपने आप का क्या करना है, और अब जो जिंदगी ये अहद करके निकलना है कि आए हम हर इंसान कोशिश करेंगे हम अब अपने अल्लाह को नाराज नहीं, कोई गुनाह नहीं करेंगे, अल्लाह का कोई हुक्म इंशाल्लाह नहीं तोड़ेंगे, लेकिन बंदा बशर है, कभी कोई गलती हो जाए फौरन जैसे कि इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दिन का गुनहगार तौबा करने के लिए रात का इंतजार, दिन में गलती हो गई आप सोचा रात को उठूंगा चार बजे साढ़े तीन बजे, और उस वक्त अल्लाह अपनी शान के मुताबिक आसमानी दुनिया पर हुजूर फरमा होते हैं, पर अल्लाह की से निदा होती है कोई माफी मांगने वाला उसको माफ करो, है कोई तौबा करने वाला उसकी तो उस वक्त तौबा करो। इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी फरमा देना दिन का गुनहगार तौबा के लिए रात का इंतजार, क्या पता रात उसी होगी भी के, और रात का गुनहगार तौबा करने के लिए दिन का इंतजार, रात को गलती होगी आप सोचा कल हफ्तवारी
या महाराज जी के महल मस्जिद में बहुत लोग जमा हुए, वहां तौबा करूंगा। पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं रात का गुनहगार तौबा के लिए दिन का इंतजार न करे, और दिन का गुनहगार तौबा के लिए, और यहां मेहनत सालों तौबा को टालते रहते हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि बात खबर करूंगा, इन्नम तौबत अल्लाह, अल्लाह के जिम्मे है तौबा कबूल करना। किसके लिए? लिल्लजीन यामलून सुअ बिजहालत, जिनसे नादानी के सबब गुनाह हो गया बंदा बच गया, लेकिन गुनाह होते सुम यतूबून मिन करीब, फौरन तौबा करते, फौलाइक यतूबुल्लाह अलैहिम, ये हैं वो लोग जिन पर अल्लाह तवज्जो फरमाता है। और आगे क्या फरमाते, वलैसत तौबा, नहीं है तौबा इसके लिए, लिल्लजीन यामलून सय्यात, जो गुनाह पे गुनाह, गुनाह पे गुनाह, गुनाह पे गुनाह करते गए और कब से करते रहे, हत्ता इदा हदर अहदहुम मौत, यहां तक कि उनमें से किसी के मौत का वक्त आ पहुंचा, आलम आखिरत मुनकशिफ हो गया, अजाब के फरिश्ते नजर आने लगे, जिंदगी से मायूस हो गया, قال اني تبت الان, अब कह रहा अल्लाह अब मैं तौबा करता हूं। अल्लाह ने पहले ही फरमाया नहीं, जैसे कि मैंने कहा था, एक हमारी इज्तिमाई आज और इज्तिमाई कल, जब तक ये दुनिया है ये क्या है, इज्तिमाई आज, एक है इंफिरादी आज, जब तक मैं हूं दुनिया में मेरी ये आज, पता नहीं कब खत्म होगी आज, आप में से हर कोई जब तक दुनिया में जाती है उसके लिए इंफिरादी आज, ऐसे ही तौबे का दरवाजा बंद होना, एक है इज्तिमाई और एक है इंफिरादी। इज्तिमाई तौबा का दरवाजा कब बंद होगा, जब आफ्ताब मशरिक के बजाय कहां से तुलू होगा, अब तौबा का दरवाजा सब के लिए अल्लाह, और एक इंफिरादी हर एक के लिए अलग अलग से तौबा का दरवाजा बंद होगा, वो कब होगा, इसी वक्त जिसको आलम यास कहते हैं, अब जीने की कोई उम्मीद नहीं है, सारा मामला खुलकर सामने आए, अभी मरा नहीं जिंदा है, लेकिन जिंदगी के उस मरहले पर पहुंच चुका है, अब जिंदा रहने की कोई उम्मीद नहीं, अब वो कर रहा तो वो तो फिर उन्होंने भी कहा था बात है कि नहीं, आमन तो बिमा आमन भी बनू, कि मैं उस जात पर ईमान लाया जिस पर बनी इसराइल ईमान, अल्लाह ने कहा आल आन, अब जो अब जिंदगी से मायूस हो चुका था उसके लिए तौबा का दरवाजा था। इसलिए मौका कब आ गया, किसके लिए आ गया कुछ पता नहीं, बस इंसान तौबा के अंदर है, और ये कैफियतें पैदा होती है बंदे के अंदर जब बंदा इसकी फिक्र करे, फिक्र वाले माहौल में जुड़े, ऐसे दोस्तों के साथ उठना बैठना रहे जिनके सामने ज्यादातर आखिरत के चर्चे, कल के चर्चे हों, जो आज के बारे में कम सोचते हों और कल के बारे में हर वक्त कल की फिक्रें हों, और इमाम अल-अंबिया हजरत मोहम्मद अकरम ने हुक्म दिया है कि कल की फिक्र किया करो, और तरीका क्या बताया, अक्सिरु जिक्र हादिमिल लज्जात अल मौत, आज की इन लज्जतों को तोड़ने वाली चीज मौत को कसरत के साथ, जाहिर बात है मौत को जब बंदा याद करेगा तो आज को याद करेगा, कल को याद करेगा, कल इस कल वाले माहौल को याद करने के लिए जरूरी है कि ऐसे माहौल में बंदा बार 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 जाए जहां आज के बजाय कल के तज़किरे ज्यादा, उसी में से जो दावत तबलीग की अजीम और मुबारक मेहनत है, यहां माशाल्लाह मस्जिदों के माहौल में आज के बजाय कल के तज़किरे ज्यादा, खुद मेहनत करें। एक बात अर्ज करके खत्म करता हूं, तीन हैसियतों से मेहनत करने की जरूरत है, एक उमूमी मेहनत, ये जो दावत तबलीग की मेहनत है ये उमूमी मेहनत, और बेहतरीन असरात जहां जहां ये मेहनत सरगर्म है उसके असरात, दूसरी खसूसी मेहनत क्या, हर मस्जिद की इंतजामिया, आजकल इंतजाम वाले बस अपनी जिम्मेदारी ये समझ रखी कि शानदार मस्जिद बनाए नमूने की मस्जिद, और बाद मरतबा क्या होता है, अच्छी खासी मस्जिद है, जगह भी काफी है, लेकिन हमारे फलां महल्ले वालों ने बड़ी शानदार मस्जिद बनाई, बस फौरन
इस मस्जिद को शहीद करने के मंसूबे बनाए। याद रखें यार, जुर्म है वो जिन बंदों ने हलाल माल के जरिए मस्जिद बनाई है, वो उनके लिए सदका जारी है। तभी वो इतनी बोसीदा भी नहीं कि खतरा है, और मस्जिद में तंगी भी नहीं, लेकिन चूंकि फला महले वालों ने, फला गांव वाले शानदार मस्जिद बनाई है, हम उससे बढ़िया मस्जिद बनाए और नेकी समझ गए। और वो जो मस्जिद बनी हुई थी, पता नहीं किस किस बंदे का माल उसमें लगा था, उनके लिए सदका जारिया जारी था, उनके सदका जारिया को बंद कर दिया और खुद खुश है मैंने आलीशान मस्जिद बनाई। तो मस्जिद इंतजामिया बस इसको अपनी जिम्मेदारी से हम आलीशान मस्जिद बनाए। मस्जिद झुंगड़ी हो चलेगा, असल तो मस्जिद को आबाद करना है। तो दीनी माहौल आम करने के उमूमी में दावत तबलीग की, दूसरी खसूसी मेहनत महल्ले की इंतजामिया, मस्जिद की इंतजामिया, इमाम साहब और इलाके के जी असर हजरात अपने महल में कोशिश करें हमारे महले में हमारी मस्जिद से मुंसलिक जितने हजरात हैं कोई बेनमाजी न रहे। याद रखें दावत तबलीग की के साथ जमात आई, तीन दिन हमारे मस्जिद में रहेंगे और फिर चली जाएंगे, दो तीन महीने के बाद फिर कभी आते। लेकिन अगर मस्जिद की इंतजामिया मुतहर्रिक हो, इमाम साहब मुतहर्रिक हो, इमाम साहब सिर्फ पांच वक्त की नमाज पढ़ाने को अपनी जिम्मेदारी में समझे, इमाम फिक्र करे, कोशिश करे कि मेरी मस्जिद से मुंसलिक जितने घर हैं हर घर में 100% नमाज का माहौल, मस्जिद इंतजाम में फिक्र करे, इलाके के जी असर हजरात फिक्र करे। ये खुसूसी मेहनत, और एक है उससे भी ज्यादा खुसूसी मेहनत कि घर का हर बड़ा अपने घर की फिक्र करे, सबसे मुअस्सर मेहनत ये है। और इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने मुकल्लम बनाया है, पाबंद बनाया, हुक्म दिया है, कुल्लुकुम राईन व कुल्लुकुम मसूल अन रही, हर कोई राई जिम्मेदार, घर का बड़ा अपने घर का जिम्मेदार, व कुल्लुकुम मसूल अन रही है कि हर घर के बड़े को, हर इलाके के जिम्मेदार को अपने माध्यमों के बारे में सवाल होगा, उसने अपने घर के अंदर दीन को 100% जिंदा करने के लिए क्या फिक्र की, क्या कोशिश। तो जरूरत है हर कोई बंदा इज्तिमाई तौर पर भी, उमूमी तौर पर भी, खसूसी तौर पर भी, और अख़सुस खास तरीके पर भी अपनी जिम्मेदारी को महसूस करे और अपनी जिम्मेदारी को निभाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला।